नमस्कार मेरे भाइयों, क्या हाल है। तो भाई आज हमारे पास आया था रेडमी का 9A मॉडल, जिसमें दिक्कत थी साउंड की। इसमें रिंगर बॉक्स की जो डब्बी होती है उसमें वैल्यू नहीं थी इसके ट्रैक पर, और उसकी वजह से इसके अंदर साउंड नहीं आ रही थी। अब मैंने इसके फ़ोन को खोल के देखा कि भाई दिक्कत कहाँ से है, तो सामने दिक्कत निकल के आती हैं। दिखाता हूँ मैं आपको दिक्कत कहाँ से आई है निकल के। मेरे भाई वीडियो पर बने रहे और लाइक और सब्सक्राइब ठोके बगैर मत जाना मेरे भाई प्लीज़। किसी वजह से ये खोलते हुए चार्जिंग का पत्ता कट गया था, जो कि डिस्प्ले में लगा होता है। तो अब मैं उसको माइक्रो जंपर करता हूँ और ये प्रॉब्लम बिल्कुल सोल्व हो जाएगी। ठीक है मेरे भाई। लो मेरा भाई, कर दिया माइक्रो जंपर और हो गया है मोबाइल ठीक। वीडियो की स्टार्टिंग में भी आपको इसकी आवाज़ दिखाई दी थी मैंने, और अब भी सुन लिया आप, एकदम ओके हो चुका है।